Hey everyone, welcome back to my channel. This is Jia Sen Gupta and today we are going to be unboxing the Derma products. So let's get started with today's video. So here is the packaging that I received. I had already opened the seal. So let's get started. So after opening, here is the bill. जो मैंने खरीदा है. So here is the bill. So let's check it out once. Very blurred camera. Yeah. So the first thing is this salicylic acid cream, 30 grams, which is for rupees 4.99 approximately. And here another one is the salicylic acid serum, 30 ml, again for 3.99 rupees. And obviously we got a lot of discounts, so discount में ही खरीदना है इसको, otherwise मत खरीदना क्योंकि discounts में खरीदना सबसे ज़्यादा अच्छा होता है. And now the packaging is really good. I must say that the packaging is really good. And now we're gonna open this out. So yeah, the packaging is like really good. I love the packaging. And here we go. So here are our two products from the Derma. This is irritating now. Yeah. So the first one is this 2% salicylic acid face serum for active acne. Now I have a lot of acne and a lot of acne issues as well. So the serum basically is of 30 ml and 30 ml. Okay, and the ingredients in it, the main ingredients are salicylic acid, witch hazel and willow bark. And this is priced $4.99, and definitely I told you guys I got it on discount. And here are the ways that you need to use. कैसे आपको यूज़ करना है वो दिया गया है, कैसे आपको नहीं भी यूज़ करना है, कॉशन कैसे यूज़ करना है, नहीं यूज़ करना है, सब कुछ दिया गया है. तो अगर आपको जानना है कि कैसे करना है तो आप पैकेजिंग में देख सकते हो. पैकेजिंग बहुत ही ज़्यादा अच्छा है. एंड चलो इसे खोल के दिखाते हैं पहले. आउच. तो इसके साथ एक ड्रॉपर मिलता है. आई थिंक इट्स ऑफ ग्लास आई गेस. एंड बहुत सावधान रहना है कहीं टूट के गिर ना जाए. आई मीन गिर के टूट ना जाए, व्हाट एम आई सेइंग. एंड सिरम है ये निकल नहीं रहा है. हाँ, मिल गया. सो दिस इज़ द सिरम. इट कम्स इन अ बॉटल एंड दिस इज़ ऑल्सो ऑफ ग्लास. दिस इज़ लाइक अ ट्रांसलूसेंट बॉटल. ना ये ट्रांसपेरेंट है ना ये ओपेक है. दिस इज़ लाइक अ ट्रांसलूसेंट बॉटल. एंड इसे आपको खोलना है, ड्रॉपर को इंसर्ट करना है एंड देन आपको यूज़ करना है. सो ये हो गया हमारा फर्स्ट प्रोडक्ट. एंड इसे बंद कर देते हैं. या एंड ये है हमारा नेक्स्ट प्रोडक्ट जो कि है 10% एजेलिक एसिड फेस सिरम. 30 ml है इसका क्वांटिटी. सो ये है हमारा एजेलिक सिरम. एंड सिरम नहीं है, हाँ सिरम ही है, सॉरी एजेलिक एसिड सिरम 10% इसका कॉन्सेंट्रेट है और ये 30 ml में मिलता है. इसका मेन इंग्रेडिएंट है एजेलिक एसिड एंड विटामिन ई. ये सिर्फ नाइट को यूज़ करना है. दिस इज़ डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड एंड पैराबेन फ्री. इसका प्राइस भी हमारा 4.99 ही पड़ रहा है. एंड अगेन इसमें सारे कैसे इसे यूज़ करना है सारे डायरेक्शंस दिए गए हैं. तो अगर आपको कोई भी डाउट्स होगा तो एक बार ऐसे पैकेजेस चेक कर लेना. एंड इनके प्रोडक्ट्स बहुत अच्छे होते हैं. ट्रस्ट मी गाइस, मैंने बहुत बार यूज़ किया है. मेरे एक्नीज़ के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे से वर्क करता है एंड फॉर माई पिगमेंटेशन एज वेल. एंड दीज आर सल्फेट फ्री, डाई फ्री, पैराबेन फ्री एंड मिनरल ऑयल फ्री. And these are the two products that I had bought. Salicylic acid one and this is the azelaic acid one. I do have bought a lot of products from the Derma and have a lot of trust on this brand. And मैंने और एक ऑर्डर किया है पार्सल, तो वो आ जाएगा जल्दी. तो मैं उसका भी अनबॉक्सिंग करूँगी एंड आपको स्टे ट्यून्ड रहना है. तो नेक्स्ट देखते हैं क्या है. एंड बाय बाय. Stay tuned for my next video and bye bye.